जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका वी नेशन ट्रिपल वन के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को सबसे पहले। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के इस अपडेट की हम शुरुआत करने वाले हैं भारतीय वायुसेना को लेकर आई एक अपडेट से। दोस्तों, भारतीय वायुसेना भी इस समय कमर कस के तैयार है और रिपोर्ट्स की बात माने तो इस समय इंडियन एयरफोर्स के फाइटर जेट्स के द्वारा जो सेंट्रल और वेस्टर्न पार्ट है इंडिया के, वहां पर बड़ी एरियल एक्सरसाइज का आयोजन किया जा रहा है। और इस एरियल एक्सरसाइज में एयर टू एयर और एयर टू ग्राउंड अटैक की जो रिहर्सल्स है वो लगातार चल रही हैं। इसमें भारतीय वायुसेना के फ्रंटलाइन फाइटर्स जैसे कि राफेल और सुखोई 30 MKI पार्टिसिपेट कर रहे हैं। भारतीय वायुसेना भी खुद को तैयार कर रही है और एक तरफ भारतीय थल सेना भी पूरी तरीके से तैयार है। दरअसल इस समय जो हालात है वो काफी तनावपूर्ण है और कोई कुछ नहीं कह सकता कि कब क्या हो जाए, क्योंकि पाकिस्तान ने ऑलरेडी जो शिमला समझौता है भारत के साथ उसको रद्द कर दिया है और पाकिस्तान के तरफ से भी जो मिलिट्री मूवमेंट्स हैं वो देखी गई हैं। हालांकि आने वाले भविष्य के बारे में तो हम टिप्पणी नहीं कर सकते, लेकिन इस समय चाहे भारत हो या पाकिस्तान, दोनों अपनी तैयारियों को पुख्ता करने में लगे हैं। सबसे इंटरेस्टिंग बात तो यहाँ पर निकल के आई है, जो भारत पाकिस्तान में इंडिया की एम्बेसी है। इंडिया की एम्बेसी ने कुछ महत्वपूर्ण टिप्पणी करी है। इंडिया की एम्बेसी ने कहा है कि इंडिया विल आइडेंटिफाई, ट्रैक एंड पनिश एवरी टेररिस्ट, देयर हैंडलर्स एंड देयर बैकर्स। यानी कि उन्होंने कहा कि भारत जो प्रत्येक आतंकवादी को आइडेंटिफाई करेगा, ट्रैक करेगा और आतंकवादी और उनके हैंडलर्स को पूरी तरीके से भारत की तरफ से सजा दी जाएगी। उन्होंने कहा कि चाहे वो धरती के किसी भी कोने पर हो, हम उनको ढूंढ लेंगे और उनका खात्मा भारत की तरफ से किया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा है कि टेररिज्म का कोई भी एक्ट जो है ये अनपनिश्ड नहीं होगा, यानी इन सब की सजा उनको मिलेगी और भारत इस चीज़ को इंश्योर करेगा कि जो जस्टिस है वो सर्व होगा। और इसके बाद से लगातार पाकिस्तान में जो खौफ का आलम है वो देखने को मिला है और पाकिस्तान ने अपना एयर स्पेस भी कुछ जगहों पर बंद किया है, तो कुछ जगहों पर उनकी सेना की तैनाती बढ़ा दी गई है। रिपोर्ट्स में इंगित किया जा रहा है कि पाकिस्तान ने अपने सोल्जर्स की छुट्टी को भी कैंसिल करके उन्हें बॉर्डर पर वापस आने का आदेश दिया है। हमारे अगली बड़ी अपडेट पहलगाम अटैक को लेकर आ रही है। पहलगाम अटैक को लेकर के जो तैयारियां जिस प्रकार की चल रही हैं, उस हिसाब से देखा जाए तो कुछ बड़े एक्शन की तैयारी में भारत है। और इसी बीच भारत के तरफ से US, UK, यूरोपियन यूनियन, इटली, कतर, जापान, चाइना, रशिया, जर्मनी और फ्रांस के जो डिप्लोमेट्स हैं इनको बुलाया गया है। इनके साथ एक मीटिंग को आयोजन किया गया है और इस आयोजन में भारत ने पहलगाम टेरर अटैक के बारे में इनको जानकारी दी है। दरअसल आपको बता दें कि इस समय ईरान हो गए, US हो गए, UK हो गए, इसके अलावा जो इसराइल हो गया, इन्होंने भारत का समर्थन किया है। इनफैक्ट जो US और रशिया है, उन्होंने तो खुद भी कहा है कि भारत आतंकवाद से लड़ना अच्छे से जानता है और इस घड़ी में ये पूरी तरीके से भारत का समर्थन करते हैं। इसराइल ने भी भारत को पूर्ण समर्थन दिया है और उन्होंने कहा है आतंकवाद के खिलाफ जो नरमी है ये अब बरतने का समय नहीं है, आतंकवाद को मुंहतोड़ जवाब मिलना ही चाहिए। अब आप समझ सकते हैं कि इस पूरे प्रकरण में पाकिस्तान की हालत इस कदर खराब है कि पाकिस्तान की सेना के तरफ से आज ही एक युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया था, जहां पर उन्होंने टैंक्स और इन्फेंट्री के साथ जो एक्सरसाइज है उसको पूरा किया है। और पाकिस्तान की जो वायुसेना है ये रात भर इस समय एयरबॉर्न रखती है अपने एवैक्स को, और दूसरे जो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की मूवमेंट है वो भी देखी गई है। और ये डर जो है ये कहीं ना कहीं इंगित करता है कि पाकिस्तान टीवी पर आकर भले जितना यहाँ पर चेतावनी दे ले, लेकिन वास्तविकता पूरी तरीके से भिन्न है। और यहाँ पर जो चीज़ें हैं ये पाकिस्तान के प्लान के हिसाब से तो बिल्कुल भी नहीं हो रही हैं। वहीं अगर हम अटारी बॉर्डर की बात करें तो आज जो झंडा उतारने की सेरेमनी हुई है, इस दौरान भी जो बॉर्डर हैं इनके या गेट्स को खोला नहीं गया है, ये दरवाजे भी पूरी तरीके से बंद थे और जो भीड़ है वो भी लगभग ना के बराबर देखने को मिली है। और ये जो डेवलपमेंट चल रहे हैं कहीं ना कहीं ये इस चीज़ की तरफ इंडिकेट कर रहा है कि भारत किसी बड़ी तैयारी में है। और जो युद्ध अभ्यास भारतीय वायुसेना के तरफ से इस समय चालू किया गया है उसका नाम आक्रमण रखा गया है। पहलगाम अटैक के बाद से भारतीय सेना अपनी जो अनमैन एरियल व्हीकल की पूरी कैपेबिलिटी है उसको भी यूज़ कर रही है एरिया को स्कैन करने के लिए। और इसी बीच हेरॉन ड्रोन को लेकर एक इम्पोर्टेंट रिपोर्ट सामने आई है। दरअसल जिस समय आतंकवादियों की तरफ से अटैक किया जा रहा था तो भारतीय सेना ने तत्काल जवाब देने की पूरी कोशिश की। हालांकि ग्राउंड फोर्सेस को आने में थोड़ा समय लग गया, लेकिन हेरॉन ड्रोन को लेकर जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें बताया जा रहा है कि 23 अप्रैल को जिस समय ये घटना घटित हुई उस समय तकरीबन घटना स्थल से 200 किलोमीटर की दूरी पर हेरॉन ड्रोन जो है ये बेसिकली ऑलरेडी एक मिशन में था और इसको तुरंत 15 मिनट के अंदर ही अटैक साइट की तरफ डाइवर्ट करने के आदेश दे दिए गए। और ये तकरीबन 270 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तकरीबन 40 से 45 मिनट में ही अटैक साइट पे पहुंच गया था और इसने एरिया को स्कैन करना शुरू कर दिया था। हालांकि इसमें किसी प्रकार का हथियार उस समय इक्विप नहीं था। ये जो सर्वेलेंस, रिकॉनेसेंस और इंटेलिजेंस गैदरिंग और कह सकते हैं सिस्टम्स हैं उनसे इक्विप था।
लेकिन भारतीय सेना इस समय अनमैन एरियल व्हीकल्स की पूरी मदद ले रही है एरिया को स्कैन करने के लिए, ताकि जो हाइड आउट्स हैं या जो दूसरी मूवमेंट्स हैं उनके बारे में पता लगाया जा सके। इसके अलावा जो लोइटरिंग म्यूनिशंस हैं या दूसरे जो कह सकते हैं सर्च ड्रोन हैं, इनका यूज़ किया जा रहा है एरिया को स्कैन करने के लिए, ताकि आतंकवादियों की छोटी से छोटी भी जो गतिविधि होती है उसके बारे में पता लगाया जा सके। और भारतीय सेना इस समय अलग अलग सेक्टर्स में सर्च एंड डिस्ट्रॉय मिशन को ऑलरेडी शुरू कर चुकी है। और यहाँ पर अभी बताया जा रहा है कि हालात तो काफ़ी सामान्य ही लग रहे हैं, लेकिन सेना हार मानने के मूड में नहीं है। वो सर्च एंड डिस्ट्रॉय मिशन को लगातार आगे बढ़ाती रहेगी। हमारी अगली बड़ी अपडेट एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम को लेकर आ रही है। एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो कि भारत का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है और ये एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी की तरफ से आगे बढ़ाया जा रहा है, जिसका उद्देश्य ये है कि भारतीय वायुसेना को एडवांस फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट से इक्विप करना। लेकिन इसी बीच इसके लिए जो फॉरेन कोलैबोरेशन है, इसकी जो डिमांड है वो लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसा क्यों है? इसके पीछे एक वजह है। हाल ही में यूनाइटेड अरब अमीरात की तरफ से एक लेटर ऑफ इंटेंट पर साइन किया गया है और ये लेटर ऑफ इंटेंट जो है ये कोरियन एयरफोर्स के साथ साइन किया गया है। इसमें जो यूएई है यानी यूनाइटेड अरब अमीरात है, ये अपनी सहभागिता को सुनिश्चित करना चाहता है और ये जो 4.5 जनरेशन के KF-21 बोरामी है, इनका एक्सेस चाहता है। आपको बता दें कि यूनाइटेड अरब अमीरात ने 80 की संख्या में जो राफेल F4 स्टैंडर्ड है, इनका ऑर्डर भी प्लेस कर दिया है। और इसी डेवलपमेंट के बाद से भारत में भी जो डिफेंस एनालिस्ट हैं वो ये मानते हैं कि भारत को भी अपने फिर 5.5 जनरेशन के एयरक्राफ्ट के लिए जो पोटेंशियल कस्टमर है और डील हैं, उनको सुनिश्चित करने के लिए अभी से ही काम करना चाहिए। और उनका ये मानना है कि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के लिए अगर फॉरेन पार्टनरशिप मिल जाती है तो भारत के लिए ये बेनिफिशियल साबित हो सकता है, क्योंकि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट निसंदेह फिफ्थ जनरेशन कैटेगरी में काफ़ी एडवांस फाइटर होगा। अभी सिर्फ भारतीय वायुसेना इसको लेकर इंटरेस्टेड है। हम इंटरेस्टेड भी नहीं कह सकते, हम कह सकते हैं कि भारतीय वायुसेना पूरी तरीके से इनको लेकर प्रतिबद्ध है। लेकिन अगर एमका को तेज़ करना है या एमका के डेवलपमेंट को बढ़ाना है, तो ऐसे में जो फॉरेन पार्टनरशिप है ये एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। खैर, अगर हम एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की बात करें तो इस समय ये डेवलपमेंट फेज से गुजर रहा है। इसकी पहली उड़ान 2026 के अंत तक या 2027 की शुरुआत तक हमें देखने को मिल सकती है। इसके क्रमशः 2 वेरिएंट हमें देखने को मिलेंगे। पहला होगा एमका मार्क 1 जो कि जनरल इलेक्ट्रिक F414 इंजन से पावर्ड होगा, और दूसरा होगा एमका मार्क 2 जिसके लिए 110 टन ट्रस्ट क्लास का जो इंजन है वो यूज़ किया जाएगा। अब फॉरेन कोलैबोरेशन का एक फ़ायदा ये होगा कि जो डेवलपमेंट है उसकी कॉस्ट में भी हमें काफ़ी सहायता मिलेगी, और जो हमारे पार्टनर हैं उनके सहयोग से ये प्रोग्राम रफ्तार के साथ आगे बढ़ भी पाएगा। खैर, प्रैक्टिकली देखें तो अभी तक एक्सपोर्ट के क्षेत्र में, खासकर अगर हम एयरक्राफ्ट की बात करें, तो भारत को कोई विशेष सफलता नहीं मिली है। हमने कई देशों के सामने अपने जो तेजस प्लेटफॉर्म है वो रखे हैं। कुछ एनालिस्ट मानते हैं कि इस समय हमें एक्सपोर्ट से ज़्यादा अपने खुद की वायुसेना पर ध्यान देना चाहिए। जब तक हमारी खुद की ज़रूरतें पूरी नहीं हो जाती, हमें इस विषय में फ़िलहाल तो विचार नहीं ही करना चाहिए। लेकिन कुछ लोग इसके समर्थन में आए हैं कि हाँ, ये काम सही है, इस काम को करने से जो एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो काफ़ी बढ़ेंगी।